अस्सलाम वालेकुम। खबरों की दुनिया में आपका स्वागत है। मैं मोहम्मद अफरोज खान और आप देख रहे हैं एमआईएम न्यूज चैनल। हर बात सच बात और सच के साथ हर खबर बताना ही हमारा उद्देश्य है। खबरों में आखिर तक हमारे साथ बने रहिए। खबरों में हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। हम फिर हर बात सच बात और सच के साथ नई ताजा खबरों के साथ हाजिर होंगे। जब तक के लिए खुदाफिज। दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।